हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप अच्छे होंगे। आज फ्रेंड हम आपको बताने वाले हैं कि यह टोटो का बाजा है, छोटा मिनी एम्पलीफायर। यह 4440 डबल आईसी में है और यह जो है ख़राब है, रिपेयरिंग के लिए आया हुआ है। इसमें जो है कि ये जो साउंड का तार है इससे आवाज़ नहीं दे रहा है, लेकिन इसमें लाइन आ रहा है। तो चलिए हम आपको बिना देरी के आपको हम इसको रिपेयरिंग करके दिखाते हैं और आपको सिखाते हैं। तो इससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को एक लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन बजा दीजिएगा, ताकि मैं इस तरीके का वीडियो जैसे अपलोड करूंगा सीधा आपके पास नोटिफिकेशन के जरिए पहुंच जाएगा। तो चलिए बिना देरी के आपको हम इसको रिपेयरिंग करके आपको दिखाते हैं और आपको सिखाते भी हैं। चलिए फ्रेंड्स, पहले हम आपको चेक करके दिखाते हैं इसमें क्या त्रुटि है। तो चलिए इसमें बैटरी का लाइन देते हैं। ये दोनों लाल काला बैटरी का लाइन है, प्लस माइनस। और ये एफएम एंटीना का तार है और ये दोनों बॉक्स का तार है। तो चलिए बैटरी का तार जोड़ते हैं। तो ये मेरा बैटरी का तार है दोनों। ये उजला को लाल बनाए हैं और हरा को जो है काला बनाए हैं। तो चलिए लाल में लाल को, उजला को लाल में जोड़ देते हैं और हरा को काला बनाए हैं तो काला में जोड़ देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसमें लाइन आ चुका है, लेकिन यहाँ देखिए बॉक्स में एक रत्ती भी आवाज नहीं है। देखिए वॉल्यूम भी हमने फुल कर दिया है, ये देखिए, ये देखिए। और दोनों तार में आवाज नहीं है, ये देखिए दोनों स्पीकर का तार है। देखिए अब इसको इसमें जोड़ते हैं। देखिए इसमें भी जोड़ दिए हैं, दोनों तार में एक रत्ती साउंड बॉक्स में आवाज नहीं है। तो चलिए आपको हम ठीक करके दिखाते हैं। तो इससे पहले फ्रेंड्स, आप मेरा वीडियो है लास्ट तक देखिएगा, नहीं तो नहीं आएगा समझ में। तो चलिए बैटरी का तार खोल देते हैं और इस बॉडी को खोलते हैं, चारों नट का। चलिए फिर से लाइन देते हैं, बैटरी का सप्लाई देते हैं इसमें। तब मल्टीमीटर से चेक करेंगे इससे क्या प्रॉब्लम है इसमें। चलिए ये बॉक्स का तार है, बॉक्स का भी तार जोड़ लेते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हम ऑडियो चेक करेंगे। देखिए ऑडियो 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 बन रहा है, ऑडियो बन रहा है, लेकिन साउंड बॉक्स में आवाज नहीं है। ये देखिए हम कार्ड रीडर चिप्स लगा हुआ है, ये लगाते हैं। प्ले ले लिया है, फिर भी आवाज नहीं है, लेकिन ऑडियो बन रही है, ये देखिए। तो चलिए हम देख लेते हैं क्या त्रुटि है इसमें। आर ग्राउंड एल का तार फ्रेंड्स ये है, ये ब्लूटूथ पैनल का आर ग्राउंड एल। इससे जो ऑडियो निकलता है ये वॉल्यूम पर आता है। ये बेस वाला वॉल्यूम है, इसी के टॉप पे आता है। यहाँ पीएफ लगा हुआ है दो गो। यहाँ देखिए अंदर में आप देख पा रहे होंगे दो गो पीएफ लगा हुआ है। 103 पीएफ, 103 नंबर का पीएफ है। वही पीएफ पर ये आर ग्राउंड एल का ये तार, वहां पर हम वो एगो पीएफ खराब है तो हम दूसरा पीएफ पर तार इसको जोड़ देते हैं। देखिए जोड़ने के बाद बजने लगता है और एक पीएफ खराब है। तो चलिए हम बिना पीएफ बदले ही आपको हम इसको बजा के दिखाते हैं। तो चलिए हम जो है कि जो पीएफ अच्छा है
उसी पर हम इसको जोड़ देते हैं सोल्डिंग की मदद से। तो चलिए सोल्डिंग कर देते हैं। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, बिना 1 रुपया खर्च किए हुए हम यह मिनी बाजा एम्पलीफायर को आपको ठीक करके दिखा दिया। इसका जो मेन प्रॉब्लम था इसमें फ्रेंड्स, 103 पीएफ एक खराब था, जो कारण से ऑडियो जो है इसके वॉल्यूम पर नहीं जा रहा था। तो हम दूसरा 2 पीएफ लगा हुआ था, दोनों पीएफ जो है में एक खराब था, एक पीएफ सही था। तो हम दोनों आर ग्राउंड एल दोनों को एक जगह पर सोल्ड कर दिया है, बिना पीएफ बदले, बिना 1 रुपया खर्च किए हुए। तो आई होप कि आप समझ गए होंगे फ्रेंड्स। तो प्लीज मेरे वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।